आज समझेंगे हर्ट साउंड्स के बारे में। हर्ट साउंड्स क्या होते हैं? बहुत लोग समझते हैं कि लब डब मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट होने की आवाज़ है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये साउंड हर्ट वेल्व्स के क्लोज होने की वजह से आती हैं। फर्स्ट हर्ट साउंड S1 लब। जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू करते हैं, ट्राइकस्पिड और मिट्रल वेल्व्स बंद हो जाते हैं। इसी वेल्व क्लोजर से पहली साउंड आती है लब। ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल की शुरुआत को इंडिकेट करती है। दूसरा सेकेंड हर्ट साउंड S2 डब। जब वेंट्रिकल्स ब्लड को बॉडी और लंग्स में पंप करते हैं, आयोटिक और पल्मोनरी वेल्व्स क्लोज हो जाते हैं। इससे दूसरी साउंड आती है डब। ये वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन यानी डायस्टोल की शुरुआत बताती है। अब हर्ट साउंड्स इंपॉर्टेंट क्यों हैं? डॉक्टर स्टेथोस्कोप से हर्ट साउंड सुनकर चेक करते हैं, वेल्व्स प्रॉपर्ली काम कर रही हैं या नहीं, कोई एबनॉर्मल साउंड या हर्ट मर्मर तो नहीं है। लब इज इक्वल टू मेटल प्लस ट्राइकस्पिड वेल्व्स क्लोज। डब इज इक्वल टू आयोटिक प्लस पल्मोनरी वेल्व्स क्लोज। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।